निर्वाचन सरिवार दीर्घ वर्षक पर बड़बिल ट्रक मालिक संघर निर्वाचन फलाफल घोषित होइछि। 2019 मसीहा नवेम्बर 27 तारिख में बड़बिल ट्रक मालिक संघर निर्वाचन होइतिला। मात्र आईन श्रृंखला दृष्टि मान्यवर सुप्रीमकोर्ट को निर्वाचन फलाफल घोषणा उपर रहितादेश कारण फलाफल घोषणा होई नथिला। तेबे मान्यवर सुप्रीमकोर्ट पक्षर सबुज संकेत मिलवा पर जिला प्रशासन अनुमति क्रमे भोट गणति करा जाइतिला। एही वर्षक मध्य रक्ताक्त संघर्ष मध्य घटिथिला। तेबे समस्त प्रतीक्षार अंत घटी निर्वाचन फलाफल घोषणा होइतबा बेले विकास स्वरोगी सभापति, दिल्लु स्वामी उपसभापति, चंद्रगुप्त प्रसाद संपादक और रंजित कुमार महंत जुग्म संपादक भाव निर्वाचित होइचंती। समस्त वाद विवाद को बोली स्थानीय ट्रक मालिकों स्वार्थ पाई काम करिवे बोली निर्वाचित प्रार्थी माने प्रकाश करछंती। बड़बिल रु अशोक महंत रिपोर्ट, केन्दुझर टाइम्स। वासिंगर जो आशा अच्छी आम उपरे ताहा मु निश्चय पूरण करबी। आज मु एतकी ही कहूची, बड़बिलवासी जो हमको स्नेह देइछंती ताहा हमें निश्चय तांको पूरण करिवु। यह हमर पूरा टीम रो दायित्व अच्छी। गाड़ी वाला का प्यार है, मोहब्बत है, जो हमको एक तो इतना यंगेस्ट कैंडिडेट को जितवाया और सीनियर पर्सन सब साथ दिया। इसके लिए मैं सबको धन्यवाद देता हूँ। मेरे लिए जो भी वोट दिया वो भी मेरा आदमी है, जो वोट नहीं दिया वो भी मेरा आदमी है। मेरे लिए 519 जो वोट गिरा वो सब मेरा आदमी है। तो मैं आगे आने वाले दिन में काम करने के लिए खड़ा हुआ हूँ। मुझे कोई पैसा का लोभ नहीं है। मैं आने वाले दिन में ऐसा करूँगा कि प्रशासन का भी हेल्प चाहिए मुझे। मैं जिला पास से जाके बात करूँगा कि एरिया में थोड़ा नॉन्ट्री थोड़ा घटाया जाए। गाड़ी वाला 24 घंटा टैक्स दे रहा है। मैं आप लोगों को पूर्ण विश्वास दिलाता हूँ कि गाड़ी वाला के लिए आके लड़ूंगा, आगे काम करूँगा। धन्यवाद।